जब आई होली दिवाली तू ले आयो चुनरी लाली, चुनरी ना लइयो तो ना लइयो, सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो, आ जइयो हो आ जइयो, सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो, आ जइयो हो आ जइयो। जाते हो तो जाओ सजन, वरना लाना मेरी स्वतन, वरना जी ना पाएंगे, छोड़ देंगे जीवन सनम। ये सौदा बड़ा है महंगा, लियो भूल न जियो लहंगा, लहंगा ना लियो तो ना लियो, सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो, आ जइयो हो आ जइयो। नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं ब्रांड न्यूज। मैं इस वक्त भोजपुरी के बहुत ही अच्छे सिंगर देवी प्रियंका के पास अब पहुंच चुके हैं। तो आइए मैं इनसे कुछ खास बातचीत करूंगा और बहुत सारे बातों का इनसे खुलासा करूंगा। भोजपुरी इंडस्ट्री में कैसा इनका कोशिश रहा, अभी क्या कब इनका प्रोजेक्ट आ रहा है, बहुत सारी चीज़ों का आज खुलासा करेंगे। तो सबसे पहले आपको ब्रांड न्यूज सबसे पहले तो ब्रांड न्यूज लाइव बहुत धन्यवाद इनको। आप कैसी हैं? ठीक है, कहाँ की रहने वाली हैं? बेगूसराय से। इस इंडस्ट्री में कब से हैं? बोला भैया। इंडस्ट्री में 2014 से। अच्छा, तो इस इंडस्ट्री में और यहाँ तक किसे पहुँचने में सबसे बड़ा हाथ किनका है? भैया हमारे भोला सर का रहा है सबसे बड़ा योगदान मेरे लिए। तो हमारे भोला सर का रहा है, जो कि भोलावा एंटरटेनमेंट इवेंट शो के माध्यम से आज हम जो कुछ भी है तो हम भोला सर के ही बदौलत हैं। और सबसे बड़ा उपकार तो उनका रहा है हमें सपोर्ट करने, और जितने भी स्टार हैं सबके साथ गाने का मौका भी हमारे भोला सर के ही माध्यम से मिलता है हमको। तो ये मेरा सौभाग्य है कि हमें इतने अच्छे महान व्यक्ति का सपोर्ट मिल रहा है, इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है। आपका पहला गाना कौन सा है? मेरा पहला गाना था चिंता से देह गले छे, जो कि मैथिली सॉन्ग था, जो कि हमारे बेगूसराय जिला में चलता है। हाँ, और भोजपुरी में भी बहुत सारे सॉन्ग, कूलर सॉन्ग था और बहुत सारे कोको कला सॉन्ग था, बहुत सारे था। एक गाना आप अपने अंदाजों में दर्शकों को सुनाएं। भोजपुरी गाए। भोजपुरी या मैथिली आपको जो अच्छा लगे वो बस। जब आई होली दिवाली तू ले आयो चुनरी लाली, चुनरी ना लइयो तो ना लइयो, सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो, आ जइयो हो आ जइयो, सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो, आ जइयो हो आ जइयो। जाते हो तो जाओ सजन, वरना लाना मेरी स्वतन, वरना जी ना पाएंगे, छोड़ देंगे जीवन सनम। ये सौदा बड़ा है महंगा, लियो भूल न जियो लहंगा, लहंगा ना लियो तो ना लियो, सजन राजधानी पकड़ के आ जइयो, आ जइयो हो आ जइयो। आप पटना में किस पर्पस के लिए आए हैं? अभी तो पटना में आए हैं हम अपने सर के माध्यम से, भोला बाबा सर के माध्यम से, और भोला बाबा एंटरटेनमेंट इवेंट शो के माध्यम से शो करने के लिए आए हैं। और किनके साथ शो है? आज तो बहुत बड़े स्टार हैं, लेकिन हम तो बहुत छोटे हैं, तो हम क्या कर सकते हैं। बहुत बड़े स्टार लोग हैं, जैसे कि सरीलाल यादव जी हैं, निशा दुबे जी हैं, निशा उपाध्याय भी हैं, और हमारे सर हैं के सर हैं। तो आज हम बहुत खुश हैं कि हमें इतने बड़े बड़े स्टार के साथ काम करने का मौका। भोला बाबा के साथ आप कब से जुड़े हुए हैं? लमसम 2014 से। वो कैसे, इनके साथ कैसा एक्सपीरियंस है आपका? बहुत अच्छा है, और वो हमें हमेशा बहुत मानते हैं, और जो भी जहाँ भी स्टार का काम होता है, आज तक हमको कोई नहीं सपोर्ट किया है, लेकिन हमारे भोला बाबा सर हैं
जो कि कहीं भी कोई भी स्टार का काम होता है तो वो हमें बुलाते हैं और बहुत सारा प्यार देते हैं और सपोर्ट करते हैं। आपका नेक्स्ट प्रोजेक्ट कब आ रहा है? अभी हमारे नेक्स्ट प्रोजेक्ट आ रहा है भोला बाबा एंटरटेनमेंट के बैनर तले, जो कि शादी सॉन्ग है और बहुत जल्द हमारे सर के माध्यम से आएगा। क्या वो गाना मैं दर्शकों को सुना सकते हैं? हाँ जरूर, जो वो शादी सॉन्ग है। हाँ तो सुना दीजिए ना। क्या जरूर सुनाएंगे। धान के सीसा से बाहर भेली सोनी बेटी, गैया के दूध संजमा गे माई। धान के सीसा से बाहर भेली सोनी बेटी, गैया के दूध संजमा गे माई। यही सॉन्ग आने वाला है जो कि मैथिली है, जो बहुत ज़्यादा चलता है। हाँ मैथिली, अब तो भोजपुरी लोग सभी लोग जो है चलता है हाँ। मैथिली। तो आपको ब्रांड न्यूज़ में देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और सबसे बड़ा धन्यवाद आपको। ब्रांड न्यूज़ से मैं कुणाल सिंह, लाइव पटना, बिहार।